हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। मेरा नाम मनोहर, मैं आपका अपने चैनल में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि अपनी फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेट करें। रियलमी के फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेट करें। कई बार क्या करते हैं आप लोग कि अपने म्यूजिक पे जाकर वहाँ पे अपना सेटस रिंगटोन ढूंढते हैं तो वहाँ पे नहीं मिलता है। तो ये चीज़ फिर आप परेशान हो जाते हैं। तो क्या करें। तो मैं आज आपको बताऊँगा कि रियलमी के फ़ोन में रिंगटोन कैसे सेट करें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पर नया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में बेल आइकन का नोटिफिकेशन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जैसे कि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलो वीडियो को स्टार्ट कर। जैसे मैं आप बता देता हूँ, जैसे कि मैं अपने म्यूजिक ऑप्शन पर जाता हूँ। म्यूजिक ऑप्शन पर जाने के बाद यहाँ पर मैं इस गाने को रिंगटोन लगाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर सेट है रिंगटोन आ रहा है। उसके बाद क्या करना है, जैसे कि वहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको अपनी सेटिंग में जाना है। सेटिंग में ऑप्शन जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे जाना है। उस पे जाने के बाद यहाँ पे आपको रिंगटोन का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो आप रिंगटोन पे जाने के बाद यहाँ पे अपना अलाउ कर दीजिए। यहाँ पे आपको जो भी रिंगटोन लेनी है, जैसे कि मैं ये लगा लेता हूँ। तो ये मैंने सेट कर ली है। तो ये मेरी सेट हो चुकी है। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में बेल आइकन का नोटिफिकेशन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो गाइस मिलता है अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।